फ्रेंड्स, वेलकम टू स्टॉप नेवर। डॉक्टर्स का कहना है कि चाइल्ड पेशेंट विजिट्स में मैक्सिमम विजिट्स कोल्ड और कफ की वजह से होती है। हर उम्र के बच्चे को इस प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। नवजात शिशुओं में तो ये एक और भी कॉमन समस्या है। जीवन के पहले 2 साल में कम से कम एक छोटे बच्चे को 8 से 10 बार ये प्रॉब्लम हो ही जाती है। कोल्ड एंड कफ की वजह से बच्चे का नोज़ ब्लॉक हो जाता है, सांस लेने में तकलीफ होती है, सांस लेने पर चेस्ट से आवाज़ भी आती है, बच्चा कफ की वजह से उल्टी भी कर देता है, आवाज़ बहुत दब जाती है, आइज़ रेड होती हैं, बहुत वॉमिट भी करने लगता है और कभी कभी बच्चा खाना पीना भी बंद कर देता है। अचानक से ठंडा और गर्म होने की वजह से, टेम्परेचर चेंज होने की वजह से बच्चे को ये प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आपके एटमॉस्फेयर में बहुत ज़्यादा पोल्यूशन या डस्ट है तो उसकी एलर्जी से बच्चे को ये प्रॉब्लम हो सकती है। छोटा सा वायरस किसी से ट्रांसमिट होने की वजह से बच्चे को ये प्रॉब्लम हो सकती है। अगर विंटर्स हैं तो हवा लगने से ये प्रॉब्लम हो सकती है। और अगर बच्चा 4 महीने से बड़ी आयु का है तो ये प्रॉब्लम सिंपल टीथिंग इशू भी हो सकती है। जनरली कफ एंड कोल्ड 2 से 3 दिन के अंदर बिल्कुल पीक पे पहुंच जाता है, फिर धीरे धीरे 7 से 10 दिन के अंदर ये थोड़ा सेटल होना शुरू हो जाता है। आज मैं आपसे अपने पर्सनल एक्सपीरियंस को शेयर करूंगी, जिससे कि मैंने अपने दोनों बच्चों पे यूज़ किया। मैं अपने घरेलू उपचारों से ही उनका कफ और कोल्ड ट्रीट किया करती हूँ और थैंकफुली मुझे आज तक डॉक्टर के पास कफ और कोल्ड की समस्या की वजह से नहीं जाना पड़ा। स्टीमिंग एक बहुत ही उम्दा उपाय है। अपने 2 महीने से लेकर 4 साल की बेटी के लिए मैं अभी तक स्टीमिंग यूज़ करती हूँ। दोनों के कोल्ड एंड कफ को कितनी ही बार मैंने एक्सक्लूसिवली स्टीमिंग से ही ठीक किया है। ये एक फुल प्रूफ मेथड है। आप बच्चे को स्टीम दें, इससे कफ सॉफ्ट हो जाएगा, मेल्ट हो जाएगा और बहुत ईजिली से उनके लंग्स से, उनके सिस्टम से बाहर निकल जाएगा। बच्चे को फुल्ली हाइड्रेटेड रखें। थोड़ी थोड़ी देर में उन्हें गुनगुना पानी पीने को दें या हल्का सा गुनगुना जूस, सूप उन्हें पीने को दें। अगर बच्चे की उम्र 1 साल से कम है तो आप रेगुलर उन्हें थोड़ा थोड़ा ब्रेस्ट फीड कराते रहें। ब्रेस्ट मिल्क में बहुत एंटीबॉडीज़ होती हैं जो उनके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करेगी और कफ एंड कोल्ड से लड़ने के लिए उन्हें सक्षम बनाएगी। बच्चों को सरसों के तेल की मालिश करें। थोड़ा सा सरसों का तेल अपनी हथेली में लेकर आप उनके स्कैल्प पर रखें। वो धीरे धीरे अंदर पेनिट्रेट कर जाएगा और उन्हें गर्माहट मिलेगी। आप उनकी चेस्ट पे, बैक पे, पैर के तलवों पे सरसों के तेल की मालिश करें और फिर एक शीट से उन्हें कवर करें। इससे उन्हें गर्माहट मिलेगी। थोड़ा सा सरसों का तेल गरम करें और उसमें लहसुन और अजवाइन को थोड़ी देर पका लें। ठंडा होने पर इस तेल से भी बच्चे को मालिश करने से उन्हें राहत मिलती है। ये चारों बताए गए नुस्खे आप 6 महीने से कम आयु वाले बच्चे पे बिल्कुल आसानी से प्रयोग कर सकते हैं। 1 साल से ऊपर के बच्चे को आप हल्दी वाला दूध पिलाएं। हल्दी एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल दोनों होती है और बच्चे को बहुत जल्दी हील करेगी। 7 पत्ते तुलसी के, 1 इंच अदरक, थोड़ी काली मिर्च और मिश्री, ये सब मिलाएं और 1 ग्लास पानी में आप बॉईल करें। पानी आधा होने पर आप इसे छान लें। जब गुनगुना हो जाए तो बच्चे को पिलाएं। इससे बच्चे को बहुत जल्दी राहत मिलेगी। 2 बड़ी कलियां लहसुन की, 1 बड़ा चम्मच अजवाइन, इसे आप तवे पे भून लें। थोड़ा ठंडा होने पर एक मसलिन क्लॉथ में आप इसे बांधकर छोटी सी पोटली बनाएं और फिर बच्चे को इसे सूंघने दें। इससे लंग्स में जमा हुआ सारा पुराना कफ पिघल जाएगा और बच्चे को बहुत रिलैक्स होगा। आप बच्चों को थोड़ा थोड़ा गुड़ खिलाएं। सदियों की परंपरा है कि डस्ट और पोल्यूशन से बचाव के लिए हमारे पूर्वज गुड़ का इस्तेमाल किया करते थे। मैंने अपने 8 महीने से ऊपर के बच्चों को भी थोड़ा थोड़ा गुड़ कफ या कोल्ड के टाइम दिया है। 1 साल से ऊपर के बच्चे को आप 1 बड़ा चम्मच भर के शहद पिलाएं। शहद में एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल प्रॉपर्टीज होती हैं जो कि कफ को हील करेगी। ड्राई कफ भी इससे ठीक होता है और थ्रोट तो बहुत सूद हो जाता है और मीठा होने की वजह से बच्चे इसे बहुत ज़्यादा पसंद भी करते हैं। 1 साल से ऊपर के बच्चे को आप च्यवनप्राश देना शुरू कर दें। थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में दें। विंटर्स में आप थोड़ी सी क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं। च्यवनप्राश इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करने में बहुत हेल्प करता है और ये कोल्ड एंड कफ तो क्या, आपके बच्चे को दूसरी बीमारियों से भी बचाएगा। 1 साल से ऊपर के बच्चे को 3 तुलसी के पत्ते और 1 लौंग
1 ग्लास पानी में उबाल के आधा होने पर छान के पिलाएं। इससे उनके चेस्ट के पेन में बहुत राहत मिलेगी। फ्रेंड्स, इन सभी टिप्स को मैंने अपने दोनों बच्चों के साथ यूज किया है और ये मैं टोटली अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से ही आपको बता रही हूँ। एंड जैसे कि मैंने कहा, थैंकफुली मुझे कफ एंड कोल्ड की वजह से कभी किसी डॉक्टर विजिट पे नहीं जाना पड़ा और मुझे किसी तरह का नेब्यूलाइजर भी यूज नहीं करना पड़ा। हालांकि कफ एंड कोल्ड बहुत ही कॉमन समस्या है, लेकिन फिर भी अगर आपके बच्चे का कोल्ड या कफ लगातार 7 दिनों तक बिल्कुल कम ना हो और बढ़ता ही रहे तो आप प्लीज़ डॉक्टर को कंसल्ट करें। वैसे तो कफ क्रॉनिक होने के चांसेस बहुत कम, मात्र 5 से 10% ही होते हैं और तभी उन्हें कभी बाय चांस एस्थमा या ब्रोंकाइटिस जैसी समस्या डिटेक्ट होती है। बट मैं फिर से कहना चाहूँगी कि ये बहुत रेयर है, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। सो फ्रेंड्स, आई होप कि आपको मेरा आज का ये वीडियो पसंद आया होगा और ये टिप्स आपको भी बहुत ज़्यादा मदद करेंगी। अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं या कुछ कहना चाहते हैं इन टिप्स के बारे में या कोई और टिप मुझे बताना चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें और स्टॉप नेवर को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय बाय। हैप्पी पेरेंटिंग, हैप्पी मदरहुड।